तो हेलो यार, कैसे हो सारे। आज हम बात करेंगे इंडिया में आने वाली टॉप 5 बेस्ट सुपर बाइक्स के बारे में जिन्होंने चारों ओर तहलका मचा रखा है। लेकिन इनमें कोई आपकी फेवरेट बाइक है तो चैनल को सब्सक्राइब 100% कर देना। बाय द वे नंबर 5 पर आती है सुजुकी हायाबुसा, जिसकी एक शोरूम प्राइस है 18.4 लाख रुपीज। नेक्स्ट नंबर 4 पे है कावासाकी निंजा ZX 10R, एक शोरूम प्राइस है 16 लाख रुपीज। और नंबर 3 पे है BMW S1000 RR, जिसकी एक शोरूम प्राइस 19.8 लाख रुपीज है। नेक्स्ट नंबर 2 पर है डुकाटी पेनिगल V4, एक शोरूम प्राइस है 26.5 लाख रुपीज। और नंबर 1 पर आती है हर किसी की पहली पसंद कावासाकी निंजा S2, जिसकी एक शोरूम प्राइस 35 लाख रुपीज से शुरू होती है।